हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका नॉलेज हब यूट्यूब चैनल पर। जी हाँ दोस्तों, आज हम बात करेंगे NWDA एग्ज़ाम के एनालिसिस के ऊपर और उसके टाइपिंग टेस्ट के बारे में। जो मैसेज किए थे बच्चों ने, उसमें ये बहुत क्वेरी आ रही थी कि सर मेरा 85 मार्क्स है, क्या मुझे टाइपिंग टेस्ट के लिए स्टार्टिंग कर देनी चाहिए। कुछ ऐसे भी बच्चे थे जिनका 65 के आसपास कट ऑफ बन रहा है, तो क्या उनको भी टाइपिंग टेस्ट के लिए वो एलिजिबल हो पाएंगे या नहीं, कितने बच्चों को बुलाया जाएगा, इन सब चीज़ों पे आज हम बात करेंगे। तो एग्ज़ाम का एनालिसिस देखें तो नॉर्मली मैं पहले जो बता चुका हूँ, क्वेश्चंस का एनालिसिस तो हम कर चुके हैं, बट जो कट ऑफ प्रीवियस ईयर की मान के चलें तो इस बार भी आपकी 75 से 85 के बीच में जिन बच्चों का मार्क्स आ रहा है उनका आराम से सिलेक्शन हो सकता है स्किल टेस्ट के लिए। और बाकी जिनका इनसे थोड़ा कम बैठ रहा है उनको मैं ये सजेशन दूंगा कि आप थोड़ा वेट करो, क्योंकि ये जो कट ऑफ है ये कितनी भी जा सकती है, इसका कोई वो नहीं है कि 70 ही जाएगी या 60 ही जाएगी। क्योंकि इस कट ऑफ के बाद आप टाइपिंग टेस्ट में एलिजिबल होगे, फिर टाइपिंग टेस्ट होने के बाद देन उसके बाद जो आपकी कट ऑफ बनेगी उसमें आपका फ़ाइनल सिलेक्शन होने वाला है। तो अभी आप बिल्कुल टेंशन मत लो कि मेरा 65 आया है या 70 आया है या 80 आया है, तो आप बस अपने स्किल टेस्ट पे ध्यान दो। तो अगर हम मान के चलें कि 65 भी आया है तो 80% या कह सकते हो 70% चांसेस ये हैं कि हाँ आप एलिजिबल हो। और जिन बच्चों का 70 से 80 के आसपास या 85 के आसपास बन रहा है, ST SC OBC जनरल, इन सारे बच्चे वो तो एलिजिबल है ही हैं। तो बात कर लेते हैं आपका जो टाइपिंग टेस्ट होने वाला है वो कैसे होगा। तो टाइपिंग टेस्ट में आपकी दो लैंग्वेज पे रिक्वायरमेंट है, इंग्लिश और हिंदी। तो इंग्लिश में तो सेम है कि आपको एक पैराग्राफ दे दिया जाएगा और NWDA के टाइम के अकॉर्डिंग आपको वो पैराग्राफ कंप्लीट करके देना होगा, ठीक है। और बात करें हिंदी के टाइपिंग की कैसी होगी, तो हिंदी का जो टाइपिंग होने वाला है उसका क्या है कि 2 सॉफ्टवेयर पे ये टाइपिंग होगी। पहला है मंगल, दूसरा है कृति देवी। मंगल जो SSC वाले बच्चे हैं उनको पता ही है कि मंगल थोड़ा टफ़ होता है उस पर टाइपिंग करना हिंदी के बच्चों के लिए। आई थिंक जो उसकी जो लैंग्वेज है कीबोर्ड के अकॉर्डिंग वो थोड़ा टफ़ पड़ जाता है। और कृति देव वो थोड़ा इजी है हिंदी के प्रोस्पेक्ट में देखते हुए। बट आपको तो दोनों पे ही प्रैक्टिस करनी है, क्योंकि अगर आप मंगल पे करोगे तो कोई भी लैंग्वेज आप कर सकते हो, समझ रहे हो ना। मंगल एक बहुत अच्छा है, कृति देव से बहुत अच्छा है, लेकिन अगर आप बिगनर्स हो तो आप कृति देव से स्टार्ट करो, देन उसके बाद मंगल सीखो। या फिर अगर आप मंगल सीख सकते हो तो प्लीज़ आप मंगल स्टार्ट कर दो अभी से, आज से, और अभी से ही स्टार्ट करना शुरू कर दो मंगल। क्योंकि टाइपिंग जो है सबको पता है 1 महीना देना पड़ेगा, उसके बाद ही आपकी थोड़ी प्रैक्टिस में स्टार्ट होगी। और अगर आपको लगता है कि नहीं मैं अपने आसपास नहीं कर पाऊँगा, तो आप एक कोई कोचिंग ज्वाइन कर लो। बहुत सारी कोचिंग्स अवेलेबल हैं, बट ये कोचिंग जो है वो ऑनलाइन अवेलेबल नहीं है। ये तो आपके घर के आसपास ही देखना पड़ेगा कौन आपको टाइपिंग करवाता है नहीं करवाता है। ये मैं उनके लिए बता रहा हूँ जो नए बच्चे हैं, जिन्होंने पहली बार LDC के लिए फॉर्म भरा है। और जो SSC एस्पिरेंट्स हैं उनको तो पता ही है कि कैसे टाइपिंग होती है, क्या है क्या नहीं है। उनके लिए तो फिर ये नॉलेज ही है। और जो नए बच्चे हैं उनके लिए मैं ये इतना डिटेल में बोल रहा हूँ। और अगर स्टेनो की बात करें तो स्टेनो में भी ये सेम ही मैं बोलूँगा कि आप अभी से अपनी प्रैक्टिस को स्टार्ट करो और जितना हो सके स्टेनो की प्रैक्टिस करते रहो। क्योंकि वहाँ पे जो स्टेनो का जो स्पीड जो होती है ना वो अलग ही चलता है वहाँ पे, समझ रहे हो ना। वहाँ पे अलग ही हिसाब किताब होता है स्टेनो का, इसलिए स्टेनो जो है आप अभी से करना शुरू कर दो। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो इस चैनल पे नॉर्मली कंप्यूटर से रिलेटेड ज़्यादा फोकस किया जाता है, बट अगर आप
कंपटीशन एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हो और आप जीके ट्रिक से पढ़ना चाहते हो तो आप इस चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि आने वाले टाइम में इस चैनल पे ट्रिक से जीके पढ़ाई जाएगी। और कंप्यूटर से रिलेटेड कोई भी बच्चा है जिसे कंप्यूटर में सॉफ्टवेयर बनाना है, वेबसाइट बनानी है, एंड्रॉयड ऐप बनाना है, हैकिंग सीखनी है, तो वो सारी चीज़ें इस चैनल पे स्टार्ट होने वाली हैं। आप प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो और ये इन्फॉर्मेशन ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो। कुछ बच्चे ऐसे भी होते हैं जिनको CCC करनी है, बट CCC तो वो ऑनलाइन फॉर्म भर देते हैं, बट उनकी जो प्रिपरेशन है वो प्रिपरेशन ही नहीं हो पाती, जिसकी वजह से वो CCC क्लियर नहीं कर पाते। तो हम आपको कुछ ऐसी CCC की ट्रिक देने वाले हैं जिसकी वजह से आपकी CCC का जो एग्ज़ाम है वो फर्स्ट राउंड में ही क्लियर हो जाएगा। समझ रहे हो? तो ये सारी चीज़ें इस चैनल पे स्टार्ट होने वाली है। सो यही थी एक नॉलेजेबल इन्फॉर्मेशन, बट एक इन्फॉर्मेशन और भी है NWDA के बारे में। उसके लिए मैं एक नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा, उसमें मैं आपको ये बताऊंगा कि NWDA में अगर आप एग्ज़ाम क्वालिफाई कर लोगे तो आपकी पोस्टिंग जो है वो कहाँ पे होने वाली है और आपका जो पे स्केल होगा वो कैसा होगा। इन सब चीज़ों के बारे में मैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो बताऊंगा, क्योंकि ये वीडियो बहुत लंबी हो चुकी है इसलिए। तो थैंक यू फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए हैप्पी रहिए एंड सेफ़ रहिए। बाय बाय।